अरे बच्चों ये देखो, ओहो ये देखो इतने ज्यादा एनिमल ये इधर रिवर में कैसे पड़े हैं। ओहो ये देखो जिधर देखें टॉयज ही टॉयज, उधर फिश भी है, वो कैटो बेचारे भी। ओहो ये देखें छिपकली, गाड़ी, एम्बुलेंस, ओहो कार, जीप, ट्रक, ट्रैक्टर ट्राली, ये सब इधर फंस गए हैं। ओहो आ जाओ इनको निकालें। ओहो हो ये क्या हो गया है। आ जाओ इनको बारी बारी निकालते हैं। आ जाओ हम कैसे जाएं पानी में, हम कैसे जाएं, हम फंस जाएंगे, हम डूब ना जाएं। ओहो इनको निकालें ये बेचारे, इनको ये हम ये मार भी ना जाए। वो जल्दी करें, किसी को कश्ती ले आए, कश्ती कैसे निकालें इनको, जल्दी करें। ये देखो हर तरफ है, वो जल्दी करें इनको निकालें, इनको निकालें। ये आ जाए हम इनको निकालते हैं, कोशिश करते हैं हम जल्दी जल्दी इनको निकालें। वो ये वो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ बाहर आ जाओ। कुछ हुआ तो नहीं है? नहीं नहीं मुझे बचाएं, मुझे मेरा सांस घुट रहा है पानी में, मैं डूब रहा हूँ, मुझे निकाले। ये नहीं इसे निकाले, इसे निकाले। आगे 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 सबसे पहले आगे ये कैटो को निकाल देते। कैटो को बेचारी, ओह कैटो आ जाओ, कैटो आ जाओ आ जाओ, कैटो को निकाल, कैटो को निकाल। और मुझे बचाएं, मुझे बचाएं, मुझे बचाएं, मुझे मैं डूब रही हूँ, मुझे बचाएं। और बचा लिए तुम्हें, आ जाए कुछ नहीं होता, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मुझे बताइए बचा लिया हमने, कैट को भी बचा लिया। अब आगे आगे बचाएं, आगे ये कार को निकाल लेते, ये कार को निकाल लेते, प्यार सी कार को निकाल। ओ आ जाओ आ जाओ, तुम इधर कैसे आ गया? और मैं अंकल फंस गई हूँ, मुझे बचाएं, मुझे बचाएं। ये आपको बचा लिया हमने। अब ये आगे किसको, आगे अब हम छिपकली को निकाल लेते हैं। आ जाओ छिपकली, प्यारी से छिपकली किधर हो, आ जाओ आ जाओ। ये देखें ये देखें, ये छिपकली को भी हमने निकाल लिया। ओहो ये देखें प्यारे से छिपकली को हमने पानी से निकाल लिया। अब ये आगे किसको निकालें, आगे किसको निकालें, आगे इस नीली गाड़ी को निकाल लेते हैं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। ओहो आ जाओ, हमने इस नीली गाड़ी को भी पानी से निकाल लिया। वेरी गुड, बहुत अच्छा किया है। वो जल्दी मुझे बचाएं, अब मुझे भी निकालें। ओए आ जाओ, हाँ सब्र करें, हम सबको निकाल रहे हैं, आ जाए सब्र करें सब्र करें। ओहो ये देखिए हमने इस गाड़ी को भी पानी से निकाल लिया। इस बेचारे का भी सांस घुट रहा था, डूब रही थी, इसको भी हमने निकाल लिया। जल्दी करें सबको निकालें। अब ये ओहो वो देखो एम्बुलेंस तो बहुत आगे दूर डूबी पड़ी है, इसको कैसे निकालें, हमें खुद जाना होगा। ओहो ये देखिए, ओहो ओहो ये तो पानी से भर गई है। ओहो इसे बचाएं, निकालें निकालें। ये देखो इसको इसमें पानी भर गया है। ओहो डूबी तो नहीं है, नहीं मैं डूबी नहीं, अभी डूबने लगी थी, मुझे बचाएं, पानी निकालें, मेरा सांस घुट रहा है, जल्दी बचाएं। ये आपको इसको भी बचा लिए। अब आगे किसको बचा लें, अब आगे ये ट्रैक्टर ट्रैली को निकाल लेते हैं। आज ट्रैक्टर ट्रैली, तुम डूबे तो नहीं, मैं डूबने लगी थी, मुझे बचाएं, जल्दी करें। ओ हमने इसको भी बचा लिया, वाह जी वाह, हम बहुत अच्छे हैं। अब क्या, अब हम इस बड़ी सी जीप को बचा लेते हैं। और बड़ी जीप आ जाओ। ये देखिए हमने वो बड़ी जीप, ये देखिए बेचारी पानी में डूब रही थी, हमने इसको भी निकाल लिया। ओहो वाह जी वाह, इतना हम अच्छे हैं, हम बहुत अच्छा काम करते हैं। अब ये देखें आगे, ये गाड़ी इतनी आगे गई पर, अब हम क्या, इसको भी हम निकालते हैं। तो ये देखें हमने गाड़ी को भी निकाल लिया है, हमने इसको निकाल लिया, इसको वॉश करते हैं। ये देखें गाड़ी को हमने निकाल लिया, वाह जी वाह ज़बरदस्त। अब हम बाकी टॉयज़ को भी निकाल लेते हैं। ये देखें इधर और भी हैं, वो इन सब को निकालें, इन सब को निकालें, इन सब को निकालें। हम खुद फंस गए हैं, क्या करें। ये क्या, ये देखें वो इतनी बड़ी वाइट कलर की गाड़ी, ओहो ये भी बेचारी फंस गई थी पानी में, इसको भी वॉश कर लें। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इसको भी हमने निकाल लिया है, बहुत अच्छा किया हमने, हमने सबको निकाल लिया। अब वो ये देखें ओहो ये देखें कैटो और उसका एरोप्लेन भी पानी में डूब गया था, ये इधर गिर गए थे बेचारे, इनको हमने निकाल लिया, बहुत अच्छा। वाह जी वाह, वेरी, इसे हम घर ले जाएंगे। ये देखिए इतना बड़ा ट्रक, इतना बड़ा ट्रक, इसको भी हम निकाल लेते, इसको भी हम निकाल लेते, ये पानी में डूब गया था। ओहो वो इसको भी हमने निकाल लिया, इसको भी हम पानी से निकाल लिया। अब और तो कोई नहीं रह गया, और तो कोई नहीं रह गया, देख लेते हैं मजीद। और तो ओ एक फिश रह गई बेचारी, ये फिश तो होती पानी में, ये पड़ी रहे, हाँ ये फिश तो रहती पानी में, हाँ फिश इधर ही रहे। ओके अल्लाह हाफिज़ फिश।